اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إياك نعبد وإياك نستعين. پر پچھلے جمعے کو کچھ باتیں عرض کی گئی تھیں, آگے اللہ رب العزت نے ہمیں دعا سکھائی ہے کہ دعا مانگو. اس سورت کے کئی نام ہیں, سورۃ الفاتحہ ہے, سورۃ الحمد ہے, سورۃ الشفا ہے, سورۃ الدعا ہے. سورۃ الفاتحہ تو اس لیے کہتے ہیں کہ فاتحہ مطلب ابتدا کرنے والی, تو یہ قرآن کی ابتدا ہے اس لیے سورۃ الفاتحہ کہتے ہیں. سورۃ الشفا اس لیے کہتے ہیں اس سورت کو کہ اس میں شفا ہے, اور آپ روحانی بیماریوں کا بھی علاج اس سورت سے کر سکتے ہیں اور جسمانی بیماریوں کا بھی علاج کر سکتے ہیں. اور واقعات آتے ہیں کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین ایک سفر میں تھے, وہاں کے لوگوں نے کوئی ضیافت بھی نہیں کی, کچھ پوچھا بھی نہیں, مہمانوں کا اکرام بھی نہیں کیا. ان کے سردار کو سانپ نے ڈس لیا تو وہ دوڑے دوڑے آئے, ابھی تک تو کوئی اکرام نہیں کر رہے تھے اور حق ادا نہیں کر رہے تھے, اور پہلے کے زمانے میں ضروری تھا کہ مہمان کا اکرام کیا جائے, ہوٹلیں نہیں ہوا کرتی تھیں. تو کہنے لگے کہ ہمارے سردار کو سانپ نے ڈس لیا ہے, آپ میں سے کوئی جھاڑ پھونک کرنا جانتا ہے؟ تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ جانتے ہیں. پھر کہا تم میں ہمیں ہماری ضیافت کا سامان کرنا پڑے گا. 30 بکریوں کی بات کی انہوں نے, وہ حق ادا اپنا حق لیا اصلا, تو وہ راضی ہو گئے. پھر حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ گئے اور یہی سورت پڑھ کے آپ نے دم کیا تو وہ بالکل بھلا چنگا ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی واقعہ سنایا تو آپ نے تائید کی اور فرمایا وما یدریک انہا رقیہ, تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ یہ سورت جھاڑ پھونک میں بڑی مؤثر ہے, اس کے ذریعے سے شفا بہت جلدی ملتی ہے. اور ایک عالم ہے, بڑے بزرگ اور اس امت کے بڑے رہنما گزرے ہیں, حضرت ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ, وہ فرماتے ہیں مکہ مکرمہ میں میں مسجد حرام میں معتکف تھا 6 مہینے تک, وہاں میں نے عبادت وغیرہ کی تو کوئی دوا علاج کے لیے کوئی ذریعہ نہیں تھا, کوئی طبیب میسر نہیں تھا, کوئی علاج دوائیں نہیں تھیں, تو میں نے سورہ فاتحہ اور زمزم کا پانی یہ 2 چیزوں ہی سے میں نے علاج کیا. تو اس لیے اس کو سورۃ الشفا کہتے ہیں, اور اس کو سورۃ الدعا کہتے ہیں کیونکہ اس میں دعا کا ادب بتایا گیا ہے. دعا کا ادب کیا ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالی کی سب سے پہلے حمد و ثنا کرے, کیونکہ اللہ کی حمد یا کسی کریم کی حمد کسی فیاض اور دریا دل شخص کی آپ ثنا کریں اور آپ اس کی مدح کریں تو اس کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ آپ طلب کرنا چاہتے ہیں کچھ. ایک شاعر کہتا ہے کہ اذا اثنا علیک المرء یوما کفاہ من تعرضہ الثناء, ایک کی تعریف کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ اگر کوئی آ کے آپ کے سامنے
आपकी सिफात बयान करता है, आपकी खूबियों का तज़करा करता है, तो फिर उसको सवाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस आपके औसाफ बयान कर देना ही आपके लिए काफ़ी, आप उसको नवाज देते हैं। तो फिर अरहमुर्राहिमीन और अकरमुल्अकरमीन क्यों ना नवाजेगा। इसीलिए ये हदीस शरीफ में मिलता है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये बेहतरीन दुआ है, बेहतरीन दुआ है। तो सबसे पहले अल्लाह की हम्दो सना करना चाहिए बंदे को, जितनी अच्छी से अच्छी वो अल्लाह की तारीफ कर सकता है, और सूरह फातिहा सबसे अच्छा जरिया है उसका। अल्लाह तबारक व ताला के 99 नाम हैं, उनको बंदा याद कर सकता है। हदीस शरीफ में आता है कि इन्ना लिल्लाहि तिस्अतन व तिस्ईना इस्मन मिअतन इल्ला वाहिदा मन अहसा दखल अल्जन्ना। अल्लाह तबारक व ताला के 99 नाम हैं, अस्मा हैं, अस्माए हुस्ना हैं। जो उन अस्मा को समझ लेता है और उसके मानी पर गौर करता है और उसको अपनी ज़िंदगी में बरतता है, उसके मुताबिक अपने आप को ढाल लेता है, तो वो जन्नत में जाएगा। तो उन अस्मा के ज़रिए से अल्लाह तबारक व ताला की हम्द व सना करे बंदा, तो फिर दुआ कबूल होने का मौका होता है। और दूसरे नंबर पर दरूद शरीफ पढ़ने का आया है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया कि तुम्हारी दुआ मौकूफ रहेगी, आसमान पर कबूलियत का दर्जा नहीं पाएगी जब तक तुम अपने नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद नहीं पढ़ोगे। तो दरूद पढ़ना, फिर आखिर में फिर दरूद और हमद पर ही अपनी दुआ को ख़त्म करना चाहिए। तो बंदे ने जब अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहकर अल्लाह तबारक व ताला की हमद व सना की, तो अब उसके लिए इनायत के और रहमत के दरवाजे वाह हो गए हैं। अब अल्लाह तबारक व ताला इंशाअल्लाह उसको नवाज लेगा और उसको अपनी रहमतों और बरकतों से मालामाल फरमा देगा। तो फिर अब दुआ सिखाई गई है, ये दुआ मांगो, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। ए अल्लाह, तू हमें सीधे रास्ते पर चला, सीधे रास्ते की रहबरी और रहनुमाई फरमा, सीधा रास्ता हमें दिखा। दुआ अल्लाह ने सिखा दी कि ये दुआ मांगो। अब ये भी हमें बता दिया गया कि अल्लाह तबारक व ताला से मांगने में बंदे को सबसे ज्यादा किस बात का ध्यान रखना चाहिए और कौन सी ऐसी हाजत है बंदे की कि जो मांगने में सबसे मुकद्दम होना चाहिए और जिस पर दुनिया और आखिरत की कामयाबी का इन्हिसार है, दारोमदार है। वो सबसे बढ़कर यही दुआ है कि सीधे रास्ते की रहनुमाई और सीधे रास्ते की तौफीक और सीधे रास्ते का पता अल्लाह तबारक व ताला बंदे को दिखा दे, सीधा रास्ता उसको चलने की तौफीक अता फरमा दे। ये सबसे जामे दुआ है। सीधा रास्ता क्या है? सच्चाई का रास्ता सीधा रास्ता है, झूठ ये टेढ़ा रास्ता है। एक अल्लाह की इबादत करना और शिर्क से बचना ये सीधा रास्ता है। ईमानदारी सीधा रास्ता है। हलाल काम इख्तियार करना सीधा रास्ता है। हराम ये बुरा रास्ता है। अमानत दियानत सीधा रास्ता है। खियानत बुरा रास्ता है। मोहब्बत सीधा रास्ता है। और बुग्ज और नफरत और अदावत और दुश्मनी ये टेढ़ा रास्ता है। हुस्न सुलूक करना, सबके हुकूक अदा करना ये क्या है? सीधा रास्ता है। और हक तलफी करना, लोगों को अजियत पहुंचाना, लोगों को मुसीबतों में मुब्तला करना ये टेढ़ा रास्ता है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने ऐसी दुआ हमें सिखाई है जो सबसे ज्यादा जामे है कि ए अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला। सबसे बढ़कर बंदे की हाजत है ये, खाने से ज्यादा, पानी से ज्यादा और सांस से ज्यादा बड़ी जरूरत है कि सीधे रास्ते की बंदे को हिदायत मिल जाए। क्योंकि अगर खाना नहीं मिलेगा, पानी नहीं मिलेगा, तो वो हो सकता है कुछ दिनों तक वो जिंदा रह सके, लेकिन अगर सीधे रास्ते की उसको हिदायत नहीं मिली और रास्ता वो भटक गया, तो फिर हमेशा हमेश के लिए वो काम से
जा सकता है, वो अपने आप को हलाकत में डाल सकता है, जहन्नम का सामान कर सकता है अगर वो भटक गया तो। इसलिए ये इतनी जामे दुआ है और ये सूरत इतनी जामे है और ये बंदे के लिए इतनी जरूरी चीज है कि हर नमाज में पढ़ने का हुक्म दिया गया है। हर नमाज में नहीं बल्कि हर नमाज की हर रकात में ये सूरह फातिहा पढ़ी जाती है। आप इसके अलावा दूसरी सूरत बदल सकते हैं लेकिन सूरह फातिहा तो आपको पढ़ना ही है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बार बार मांगा जाए अल्लाह तबारक व तआला से और ये बंदा मुस्तहजर रखे। मांगता किस चीज को है? जिसकी जरूरत बंदा समझता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी जरूरत भी हमें समझा दी कि सीधे रास्ता को इख्तियार करना ये तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है और इसकी फिक्र भी करो और इसकी कोशिश भी करो और इसके लिए हर वक्त तलाश और जस्तजू करो और अल्लाह तबारक व ताला से दुआ करो, इहदिनस्सिरातल्मुस्तकीम। तो आप कहेंगे हमें तो सीधा रास्ता मिल गया, अब हम क्यों मांगते हैं? फिर एक मरतबा मांग लिया तो उसका जवाब ये है कि कभी भी भटक सकता है बंदा, और इस्तिकामत चलते रहना सही रास्ते पर ये सबसे ज्यादा मुश्किल चीज है। अगर आप चल रहे हैं सीधा रास्ता चल रहे हैं लेकिन पता चला मंजिल करीब आने वाली है और आपने फिर रास्ता तब्दील कर दिया तो आप फिर निकल जाएंगे दूसरी जगह। तो इसलिए सीधे रास्ते पर कायम रहना, इस्तिकामत इख्तियार करना और उसमें तरक्की होना ये मतलूब है। इसीलिए हर मर्तबा इसका तज़करा किया जाता है और इसकी दुआ मांगी जाती है। लोग आजकल सीधे रास्ते को चलना पसंद नहीं करते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने इंसान को दोनों बातें बता दी, वहदैनाहुन्नजदैन, हमने दोनों रास्ते दिखा दिए इंसान को। इंसान के दिल में अल्लाह तबारक व ताला ने ऐसा शुऊर पैदा कर दिया, ऐसी तमीज़ पैदा कर दी है कि वो समझ लेता है कि खैर क्या है शर क्या है। लेकिन लोग सीधे रास्ते को छोड़कर लोग टेढ़ा रास्ता इख्तियार करते हैं। अब आप ही देखिए कि उस शख्स के बारे में क्या कहेंगे आप जो रोड है बिल्कुल सही रोड है उस पर नहीं चल के वो गढ़ों में और खतरों में वो अपनी गाड़ी को उतारता है या अपने आप को उतारता है जहां हर तरह के खतरात हैं। हो सकता है वहां डाकू भी मिल सकते हैं, हो सकता है वहां पांव भी फिसल सकता है, वहां एक्सीडेंट भी हो सकता है। फिर कोई उस रास्ते पर चले तो आप क्या कहेंगे? ये बेवकूफ है, सीधे रास्ते को छोड़कर इधर चल रहा है। लेकिन लोग यही तो करते हैं। अब जो दीन का रास्ता है वो सीधा रास्ता है, अल्लाह तबारक व ताला से ताल्लुक ये सीधा रास्ता है। फिर अल्लाह से दूर होता है बंदा तो समझिए वो गढ़ों में जा रहा है। सच्चाई का रास्ता सीधा रास्ता है, अगर कोई आदमी झूठ बोल रहा है तो गढ़े में जा रहा है। अमानतदारी का रास्ता सीधा रास्ता, अगर कोई आदमी खयानत करता है मिलावट करता है तो समझिए वो आदमी ये गढ़े में जा रहा है। और इसी तरीके से अगर हलाल का रास्ता सीधा रास्ता है, अगर कोई आदमी हराम काम कर रहा है तो समझिए वो गढ़े में अपनी जिंदगी को उतार रहा है। मेहनत के जरिए से कामयाबी हासिल करना और हुस्ने सुलूक के जरिए से कामयाबी हासिल करना सीधा रास्ता है, लेकिन लोगों को आप देखेंगे कि मेहनत तो करना नहीं चाहते, शॉर्ट कामयाबी चाहते हैं और धोखा देने के जरिए से कामयाबी हासिल करना चाहते हैं। तो वो क्या होता है, गड्ढे में उतार रहे हैं अपनी गाड़ी को। तो ये सबसे बढ़कर है इंसान की जरूरत के सीधे रास्ते पर चलता रहे। सच्चाई है, अमानतदारी है, दयानतदारी है, अल्लाह से ताल्लुक है, शिर्क से बचना है। इस पर सबसे बड़ा किसका हमला होता है? शैतान का हमला होता है जो सीधे रास्ते से बंदे को हटाने की कोशिश करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लाइन खींची सीधी और फिर उसके आसपास तिरछी कई लाइनें खींची। तो आपने फरमाया ये सीधा रास्ता है जो दीन का अल्लाह तबारक व ताला ने इंसानों को बता दिया है, और ये जो तिरछे हैं ये टेढ़े रास्ते हैं और इनकी कोई हद और कोई इनका शुमार नहीं है।
हम एक होता है लेकिन बातिल कई हो सकते हैं, रोशनी है को नहीं, अंधेरे कई हो सकते हैं। तो जब आप हक को छोड़ देंगे एक को, फिर किसी भी गलत काम में मुब्तला हो सकते हैं। तो फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वअन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिउ, ये मेरा सीधा रास्ता है इसी पर चलते रहना, वला तत्तबिउ सुबुल, दूसरे रास्तों को ना इख्तियार करना, फतफर्रक बिकुम अन सबीली, वरना वो भटका देंगे अल्लाह के रास्ते से, तुमको हटा देंगे ये दूसरे रास्ते टेढ़े रास्ते। अब आगे फिर फरमाया गया, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दालीन, सीधा रास्ता कैसे तय होगा, कैसे हम समझे कि ये सीधा रास्ता है। तो आगे जो इजाफा किया गया है वो यही बताने के लिए किया गया है कि सीधा रास्ता वो है जिस पर पहले लोग चल चुके हैं, अल्लाह के नेक बंदे चल रहे हैं। ये कोई सूना रास्ता नहीं है, ये वीरान रास्ता नहीं है, ये डरावना रास्ता नहीं है, मानूस रास्ता है। इस पर नक्श कदम मिलेंगे आपको अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के, इस पर नक्श कदम मिलेंगे सिद्दीकीन के, शुहदा के, सालिहीन के। तो उनके जरिए से तय होगा, उनकी जिंदगी देखो, उनका रास्ता देखो, उनके नक्श कदम पर चलो तो तुम सीधे रास्ते पर हो। अगर तुम अपनी अकल से कहोगे ये चलता हूं मैं, कोई नहीं चला इस पर लेकिन मैं इस पर चलता हूं, तो गारंटी नहीं है कि तुम सीधा रास्ता इख्तियार करोगे। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया सीधा रास्ता मांगो, सिरातल लदीन अनअमत अलैहिम, अल्लाह उनके रास्ते पर चला जिन पर तेरा इनाम हुआ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहिम, हजरत नूह, हजरत यूसुफ, हजरत याकूब, सुलेमान, जकरिया, यहया, ईसा, इलियास और खातमुन नबीन अहमद मुस्तफ़ा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि व अला जमीउल अंबिया वल मुरसलीन का रास्ता, हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु का, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली रजी अल्लाह ताला अन्हुम, फातिमतुल जहरा, हसन हुसैन और उसके बाद फिर हसन बसरी और इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफई, इमाम अहमद बिन हम्बल, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती और साबिर कलियरी, ये जो रास्ता है इन लोगों ने जो रास्ता इख्तियार किया है, अल्लाह उस रास्ते पर हमको चलाना। अब आप खुद तय नहीं कर सकेंगे रास्ता, बल्कि आप पढ़ेंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ेंगे, वो जिस तरीके से जिंदगी गुजारते थे वैसे जिंदगी गुजारेंगे। आप सहाबाए किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन की सीरत उठाकर देखेंगे और वो जिस तरीके से जीते थे, जैसा इशार करते थे, जैसे रहम व करम के साथ वो रहते थे और जैसे शिर्क से नफरत थी उनके, और जैसे अल्लाह तबारक व ताला से ताल्लुक था, नमाज में जो उनका ध्यान था और दावत के काम में जैसा वो अपने आप को खपाते थे, वो रास्ता सीधा रास्ता है। तो अल्लाह तबारक व ताला से बंदा मांगता है इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह हमें सीधा रास्ता चला, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम फरमाया। किन पर इनाम फरमाया? एक दूसरी आयत में अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया है, वमन युतिल्लाह वर रसूल फौलाइक मअल्लदीन अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाई वस्सालिहीन, कि जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा उसका हश्र उन लोगों के साथ होगा जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया है, यानी अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। ये हैं अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदे जिन पर अल्लाह तबारक व ताला ने इनाम किया है। एक मर्तबा सहाबाए किराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे कि हम आपके साथ रहते हैं और आपकी पैरवी करते हैं, आपसे मोहब्बत करते हैं, तो आखिरत में तो आप बहुत ऊंचे दर्जे में होंगे, तो फिर हम आपसे महरूम रह जाएंगे। तो अल्लाह तबारक व ताला ने यही आयत नाज़िल फरमा दी कि वो उनके साथ होगा हश्र में भी, अगर उनके रास्ते पर चलोगे तो हश्र में भी उनका रास्ता मिल जाएगा जिन पर अल्लाह ने इनाम किया था, अंबिया किराम, सिद्दीकीन, शुहदा, उनके साथ अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारा हश्र भी फरमा देगा। उनसे मोहब्बत करोगे, उनके रास्ते से मोहब्बत करोगे, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करोगे, तो सिरातल्लज़ीन अनअमता अलैहिम غير المغضوب عليهم ولا الضالين। फिर बंदे ने
पॉजिटिव के बाद अल्लाह तबारक बता रहे हैं नेगेटिव बात भी बता दी, मनफी बात भी बता दी कि किनका रास्ता बुरा रास्ता है, टेढ़ा रास्ता क्या है, उसकी मिसाल भी अल्लाह तबारक व ताला ने दे दी कि उनके रास्ते पर ना चलाना अल्लाह तबारक व ताला जिन पर तेरा गुस्सा नाजिल हुआ है और जो भटक गए हैं, तेरे इनाम याफ्ता बंदों का रास्ता चलाना जिन पर तेरा गुस्सा नाजिल हुआ है उनका रास्ता ना, गुस्सा किन पर नाजिल हुआ है, कुरान ने बताया कि وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ وَعَبَدَ الطَّاغُوتَ, यहूदियों ने जिन्होंने के तौरात का इल्म हासिल किया और खूब बड़ा बड़े बड़े आलिम बने लेकिन उन्होंने रिश्वत ली और दीन को बदल दिया, किसी लालच में आकर के तौरात के हुक्म में तब्दीली कर दी, किसी दबाव में आकर उन्होंने अपना इल्म छोड़ दिया तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर अपना गुस्सा नाजिल फरमाया, उनको बंदर बना दिया, खिंजीर बना दिया। तो यहूदियों का रास्ता वो मग़ज़ूब अलैहिम में अल्लाह का गुस्सा नाजिल हुआ, क्यों गुस्सा नाजिल हुआ कि अल्लाह की किताब मिली उनको, इल्म मिला, सब अल्लाह ने समझा दिया, फिर भी ख्वाहिशात में आकर, लालच में आकर, दुनिया में आकर और औरतों के चक्कर में आकर और हुस्न व जमाल के या माल व दौलत के चक्कर में आकर या मनसब और ओहदे के चक्कर में आकर उन्होंने उसमें तब्दीली कर दी, जानकर वो रास्ते को छोड़ बैठे। तो ये यहूदियों का रास्ता है, वलद्दालीन और भटके हुए रास्तों का रास्ता ना चलाना ये नसारा है। कुरान शरीफ में अल्लाह तबारक व तआला फरमाया वदल्लू अन सवा इस सबील, के वो सीधे रास्ते से भटक गए नसारा, और इसीलिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उनको सिखाया था कि देखो मेरा और तुम्हारा खुदा अल्लाह तबारक व तआला है, मैं भी उसका बंदा हूँ, मेरी माँ भी उसकी बंदी है और हम बिल्कुल ऐसे ही बंदे हैं जैसे तुम हो। अगर मैं बाप के बगैर पैदा हुआ हूं तो अल्लाह तबारक व ताला ने ये अपनी कुदरत का इजहार फरमाया है, तुम मुझे खुदा ना समझना, खुदा का बेटा ना समझना और मरियम को खुदा का दर्जा ना देना, ये तालीम थी उनकी। लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के इस दुनिया से उठाए जाने के चंद दिनों के बाद ही सेंट पॉल हुआ, उसने पूरा दीन बदल दिया हजरत ईसा का और शिर्क दाखिल कर दिया, तौहीद की जगह तीन खुदा बना लिए। हजरत ईसा को कभी खुदा का बेटा कह देते हैं, कभी खुदा कह देते हैं और कभी खुदा का रूप कह देते हैं, अलग मरियम अलैहिस्सलाम को खुदा का दर्जा दे देते हैं। तो ये इन्होंने ऐसा किया जहालत में, कुछ इल्म ही नहीं था उनके पास, जैसा पढ़ा दिया किसी ने वैसा पढ़ लिया, इल्म हासिल नहीं किया था। तो इससे पता चला अगर इल्म हासिल नहीं करोगे दीन का और सही बातें नहीं समझोगे और कुरान से ताल्लुक नहीं रखोगे और अंबिया किराम अलैहिस्सलाम और सहाबा और उलमाए किराम से नहीं जुड़ोगे तो भटक जाओगे, फिर नसारा का रास्ता हो जाओगे। और अगर उलमा जानने के बावजूद अगर अमल नहीं करेंगे और लालच में आएंगे तो यहूदियों के रास्ते पर चले जाएंगे। दोनों, इल्म भी हासिल होना चाहिए और इल्म पर अमल भी होना चाहिए, तब सीधा रास्ता मिलेगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दुआवाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।